வணக்கம் நமஸ்தே சஸ்ரியகால் ஆதாப் மை நேம் இஸ் பிரதீக்ஷா ஜெயன் அண்ட் ஐம் ஒன் ஆஃப் த எஜுகேட்டர்ஸ் அட் அன் அகாடமி விச் இஸ் த லார்ஜஸ்ட் லேர்னிங் பிளாட்ஃபார்ம் இன் இந்தியா ஸோ அன் அகாடமி நாட் ஓன்லி ப்ரொவைட்ஸ் யூ வித் என் நம்பர் ஆஃப் கோர்ஸ் பட் தீஸ் கோர்சஸ் ஆர் டாட் பை ஒன் ஆஃப் த ஃபைனஸ்ட் எஜுகேட்டர்ஸ் இன் இந்தியா அண்ட் தீஸ் எஜுகேட்டர்ஸ் ஆர் ஹைலி குவாலிஃபைட் இன் தேர் ரெஸ்பெக்டிவ் ஃபீல்ட்ஸ் So you name a course and an academy provides you with that course. Whether you want to study maths, Hindi, science, English, SST from class 1 to class 12 or if you want to prepare for some competitive exams like UPSC, UGC NET, JEE Mains, an academy offers you courses on all of these. So all you have to do is download the an academy app. Just enroll yourself in any of the courses which you want to study and use my code PJAIN10 which is also mentioned at the bottom of your screen and you'll get 10% discount. Yes, you heard me correct. You'll straight away get 10% discount on any of the course of your choice. So just enroll yourself today. Now, an academy sirf online lectures and videos padhake chhod nahi deti hai bachchon ko. So, if you subscribe to an academy, you will get a study plan, you'll get study material. An academy aapko ek one-to-one mentor provide karega, jo aapko guide karega ki kaise padhna hai, kis tarah se padhna hai, kis time pe kaun se chapters kar sakte hain. More than that, it also organizes parent and educator meeting, which helps the parent also understand ki unka bachcha kaise progress kar sakta hai. It gives you weekly report cards. Benefits will go on and on. Sirf ek platform hai An Academy and it has multiple benefits. So what are you waiting for? Do not miss this opportunity. Just download the An Academy app right now. Enroll yourself to any of the courses. Use my code PJAIN10. Also, please like this video, share this video and subscribe to the An Academy channel and hit the bell icon so you do not miss on any of the notifications by this channel. So let's start now. Before that, let me tell you something about myself. My name is Pratiksha Jain. I'm one of the educators at An Academy. I teach social science to class 7. I've graduated in psychology from Delhi University. Now, before we start with chapter 2 of Geography Inside Our Earth, ये बहुत जरूरी है जानना कि जो subject हम पढ़ रहे हैं उसका meaning क्या है. What does this term geography mean? देखो, मैं आपको chapter पढ़ाऊंगी, आप पढ़ लोगे, exam pass भी कर लोगे और अच्छे marks भी आ जाएंगे. But that is not the aim. Aim हमारा है हमारी knowledge बढ़ाना. And it's very important that we first understand कि जो हम सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं उसका मीनिंग क्या है. सो व्हाट डज दिस टर्म ज्योग्राफी मीन. सो ज्योग्राफी इज अ ग्रीक वर्ड. इट इज मेड अप ऑफ टू वर्ड्स, जियो प्लस ग्राफी. जियो का ग्रीक लैंग्वेज में मतलब होता है अर्थ और ग्राफी का ग्रीक लैंग्वेज में मतलब होता है राइटिंग. तो अगर हम लिटरल सेंस में देखें, राइटिंग अबाउट द अर्थ या डिस्क्रिप्शन ऑफ द अर्थ इज बेसिकली ज्योग्राफी. बट जब हम इन दो टर्म्स को कंबाइन करते हैं, दैट इज जियो एंड ग्राफी, सो ज्योग्राफी बेसिकली मीन्स स्टडी ऑफ द अर्थ. अर्थ के बारे में कुछ भी, वेदर कितने कॉन्टिनेंट्स है, किस कॉन्टिनेंट में कैसी वेजिटेशन है, अर्थ की लेयर्स कितनी है, एवरीथिंग अंडर द स्काई अबाउट अर्थ, रिलेटेड टू अर्थ कम्स इन ज्योग्राफी. So that is what the subject and the word geography means and that is what the subject geography is all about. Har cheez earth se related means geography subject. Now we'll start with our chapter Inside Our Earth. But usse pehle let me ask you a question. Aap sabne pizza to khaya hi hoga. Bahut logon ke muh mein to shayad pani bhi aa gaya hoga. Pizza. Agar hum pizza ko bahut acche se observe karein तो हमें पता चलेगा पिज्जा हैज मल्टीपल लेयर्स. सो पहले पिज्जा ब्रेड होती है या पिज्जा बेस होता है, उस पर हम पिज्जा टॉपिंग लगाते हैं, फिर कुछ लोग हो सकता है मेयोनीज की एक लेयर लगाए, फिर हम वेजिटेबल्स रखते हैं एंड फिर एंड में हम एक चीज की लेयर डालते हैं.
एंड कुछ लोग तो चीज के ऊपर एक केचप की लेयर भी डालते हैं। तो अगर हम ध्यान से देखें कितनी सारी लेयर्स होती है एक पिज्जा में। पिज्जा होता भले छोटा है बट बहुत सारी लेयर्स होती हैं। एंड जस्ट लाइक पिज्जा अर्थ में भी बहुत सारी लेयर्स होती है बट द ओनली डिफरेंसेस हम उन लेयर्स को देख नहीं सकते बिकॉज इफ यू आर स्टैंडिंग हियर इफ दिस इज द लैंड ऑफ द अर्थ तो अर्थ की सारी लेयर्स नीचे होती है। सो इफ यू हैव टू सी द लेयर्स ऑफ अर्थ वी एक्चुअली हैव टू डिग द अर्थ बट हम डिगिंग भी एक एक्सटेंड तक ही कर सकते हैं। हम अर्थ की लेयर्स भी एक एक्सटेंड तक ही खोद सकते हैं बिकॉज अर्थ इतना डीप है कि हम उसके डेप्थ तक कभी पहुंच ही नहीं सकते। सो लेट्स सी कितनी लेयर्स है क्या डेप्थ है इन कमिंग स्लाइड्स। बट ये लेयर्स जो अर्थ की होती हैं ये कॉन्सेंट्रिक होती है। कॉन्सेंट्रिक का मतलब होता है एक लेयर के अंदर दूसरी लेयर होती है। सो वन लेयर उसके नीचे दूसरी लेयर उसके नीचे तीसरी लेयर। सो एक लेयर के अंदर बहुत सारी लेयर्स होती हैं और उसको हम कहते हैं कॉन्सेंट्रिक लेयर्स। नाउ अर्थ हैज अ रेडियस ऑफ 6,371 किलोमीटर्स। अगर हम सोचें तो एक किलोमीटर में 1000 मीटर होता है। यहाँ पे तो अर्थ का सिर्फ रेडियस 6,371 किलोमीटर्स है। तो मतलब आप सोच के देखो कि अगर यहाँ हम खड़े हैं और यहाँ फर्स्ट लेयर है अर्थ की तो ऐसे 6,371 किलोमीटर्स नीचे तक अर्थ की लेयर है। Isn't that mind-boggling? Isn't that phenomenal? इतना depth है earth में, इतनी deep है earth की layers. And सारी layers जैसे मैंने कहा concentric है, एक layer के अंदर सारी layers हैं. Now let's see कौन-कौन सी layers होती हैं earth की. So mainly there are three layers of earth. पहला है crust, second है mantle and third is core. क्रस्ट जो होती है वो सबसे ऊपर वाली लेयर होती है जहां पे हम खड़े होते हैं उससे वो वाली लेयर होती है क्रस्ट। फिर आती है मेंटल फिर आती है कोर। अभी तीनों लेयर्स क्या होती है किसका क्या मीनिंग है किसके क्या फीचर्स है वो अब हम देखेंगे। लेट्स टॉक अबाउट क्रस्ट फर्स्ट। सो जैसे मैंने कहा क्रस्ट सबसे ऊपर वाली लेयर होती है अर्थ की। एंड आप ऐसे याद रख सकते हैं एक टाइप का पिज्जा होता है जिसे कहते हैं थिन क्रस्ट पिज्जा। वैसे ही जो अर्थ की क्रस्ट लेयर है वो थिनेस्ट लेयर ऑफ द अर्थ है। जितनी भी तीन लेयर्स हैं उसमें से सबसे थिन लेयर होती है क्रस्ट लेयर। सो जैसे थिन क्रस्ट पिज्जा एकदम पतला होता है वैसे ही अर्थ की ये लेयर जिसका नाम है क्रस्ट बहुत पतली होती है। प्लस इट इज द अपर मोस्ट लेयर ऑफ द अर्थ। जो तीन लेयर है उसमें सबसे ऊपर और सबसे पतली लेयर होती है क्रस्ट। अब आपने कभी वर्ल्ड मैप देखा होगा तो वर्ल्ड मैप में क्या होता है कॉन्टिनेंट्स होते हैं और ओशंस होते हैं। सो द लैंड विच कवर्स द कॉन्टिनेंट बिकम्स द कॉन्टिनेंटल क्रस्ट और द लैंड विच इज बीनीथ द ओशंस जो ओशन का पानी होता है या जो ओशन होता है उसके एकदम नीचे एक लैंड होती है। जो ओशंस के नीचे लैंड होती है उसे हम कहते हैं ओशनिक क्रस्ट। अब इनके डाइमेंशंस क्या होते हैं तो जैसा आप इस जिप में देख सकते हैं अगर ये कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है तो यहाँ से 35 किलोमीटर नीचे तक इस कॉन्टिनेंटल क्रस्ट और अगर ये ओशन बेड है यानी ओशनिक क्रस्ट है ओशन के नीचे वाली लैंड तो उस ओशन के नीचे जो लैंड है उससे भी 5 किलोमीटर नीचे तक इस ओशनिक क्रस्ट। सो क्रस्ट बेसिकली दो टाइप की होती है ओशनिक क्रस्ट एंड कॉन्टिनेंटल क्रस्ट। कॉन्टिनेंटल क्रस्ट 35 किलोमीटर तक होती है एंड ओशनिक क्रस्ट 5 किलोमीटर तक होती है। सो दैट वाज ऑल अबाउट द क्रस्ट लेयर और आप जिप से भी देख सकते हैं 35 किलोमीटर इज कॉन्टिनेंटल क्रस्ट एंड 5 किलोमीटर जो ओशन के नीचे वाली लैंड होती है दैट इज ओशनिक क्रस्ट वो 5 किलोमीटर नीचे तक होती है। नाउ मूविंग अहेड वी टॉक अबाउट
the other layers of earth. That is पहला crust तो हमने देख लिया. Now we talk about mantle and core. So mantle layer क्या होती है? Crust के बारे में तो हमने समझ लिया that it is the uppermost layer. Now mantle is 2900 kilometer deep. इसका क्या मतलब है? अगर crust यहाँ है and crust की जो range है that is 35 kilometer, तो इसके नीचे आती है mantle layer which is 2900 kilometer deep. कितनी deep होगी हम सिर्फ imagine ही कर सकते हैं. जो mantle layer होती है वो एकदम middle layer होती है. So पहले crust है, फिर mantle है, and then comes the core layer. Now core layer has a radius of 3500 kilometer. यहाँ एक रेस लगी हुई है कि किसकी डेप्थ कौन सी लेयर की कितनी ज्यादा. अगर क्रस्ट 35 किलोमीटर है तो मेंटल इज लाइक मुझे इससे ज्यादा करना है, एंड मेंटल की रेंज हो जाती है 2900 किलोमीटर. वहीं कोर और ज्यादा अच्छे से परफॉर्म करता है एंड कोर की रेंज हो जाती है 3500 किलोमीटर. जो कोर है, कोर लेयर इज द इनर मोस्ट लेयर ऑफ अर्थ. तो जैसे क्रस्ट अपर मोस्ट लेयर थी, कोर एकदम इनर मोस्ट लेयर है. प्लस कोर में जो प्रेशर और टेम्परेचर होता है वो बहुत हाई होता है. सो कोर हैज हाई टेम्परेचर एंड इट हैज हाई प्रेशर. नाउ वी टॉक अबाउट मिनरल्स. ये मिनरल्स होते क्या है? हमने बहुत बार सुना है विटामिन्स एंड मिनरल्स, ऐसा खाना खाओ जो बहुत सारे मिनरल्स बॉडी को मिले. बट क्या ये मिनरल जो हम देख रहे हैं, जो बुक में है, क्या वो मिनरल सेम है विद व्हाट वी हैव हर्ड? समवेयर इट माइट बी, बट इट इज स्लाइटली डिफरेंट. सो पहले हम समझते हैं मिनरल्स होते क्या हैं. सो मिनरल्स आर नेचुरली अकरिंग सब्सटेंसेस. बहुत कॉम्प्लेक्स टर्मिनोलॉजी हो गई नहीं. सो नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस होते क्या है, इसका मीनिंग क्या है? फ्रेट नॉट. सो नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस का मतलब होता है वो सब्सटेंस जो हमें नेचुरली अवेलेबल हो जाते हैं अर्थ पे, जो हमें नेचर से ऑटोमेटिकली मिलते हैं, उनको हम कहते हैं नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस. नाउ इन मिनरल्स की कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज होती हैं. ये जो नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस है जो अपने आप हमें अवेलेबल हो रहे हैं, इनकी थोड़ी फिजिकल प्रॉपर्टीज होती है और केमिकल कॉम्पोजिशंस होते हैं. तो जो भी नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस है, इफ दैट हैज फिजिकल प्रॉपर्टीज एज वेल एज सम केमिकल कॉम्पोजिशन, देन दैट इज मिनरल. अभी फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या होता है, केमिकल कॉम्पोजिशन का क्या मतलब है? सो फिजिकल प्रॉपर्टीज यानी अगर कोई नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस है एंड इट हैज सर्टेन प्रॉपर्टीज, लाइक हो सकता है उसमें शाइन हो सकता है उसमें लाइट हो, नेचुरल लाइट हो सकता है वो मेलिएबल हो, यानी हो सकता है उसको हाथ में ले तो वो चूरा हो जाए, या हो सकता है उसमें से साउंड आए. अगर हम दो मिनरल्स को ऐसे टकराएं तो हो सकता है उसमें से साउंड आए. तो ये कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज होती है सब्सटेंसेस की. सो अगर कोई नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस है एंड उसकी कोई फिजिकल प्रॉपर्टी है, प्लस अगर उसमें कोई केमिकल कॉम्पोजिशन है, उसमें कोई केमिकल्स अवेलेबल होते हैं, देन दैट इज मिनरल. सो मिनरल्स आर बेसिकली नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस व्हिच हैव सर्टेन फिजिकल प्रॉपर्टीज, प्लस इट आल्सो हैज सर्टेन केमिकल कॉम्पोजिशंस. सो दैट आर मिनरल्स. नाउ अब हम बात करें कि जो हमने तीन लेयर अर्थ की पढ़ी है उनमें कौन से मिनरल्स आते हैं या उनमें कौन से मिनरल्स अवेलेबल होते हैं. सो लेट्स स्टार्ट विद क्रस्ट. क्रस्ट जैसा कि हमने पढ़ा, दो टाइप के क्रस्ट लेयर होते हैं, एक कॉन्टिनेंटल क्रस्ट और एक ओशनिक क्रस्ट. सो कॉन्टिनेंटल क्रस्ट पे मेनली दो मिनरल्स मिलते हैं विच इज सिलिका एंड एलुमिना. अगर हम सिलिका के फर्स्ट दो लेटर्स लें दैट इज एस एंड आई, और एलुमिना के फर्स्ट टू लेटर्स लें दैट इज ए एंड एल, एंड दोनों को कंबाइन कर दें तो वी गेट सी एल, दैट इज एस आई ए एल.
तो एक बहुत अच्छा तरीका है मिनरल्स याद रखने का कि कॉन्टिनेंटल क्रस्ट पे सियाल मिलता है, SIAL, which is basically silica and alumina. वैसे ही अगर हम ओशनिक क्रस्ट को देखें तो ओशन पे भी सिलिका मिलती है एंड मैग्नीशियम मिनरल मिलता है. एंड अगेन अगर हम इन दोनों मिनरल्स के फर्स्ट टू लेटर्स लें, सिलिका का SI एंड मैग्नीशियम का MA, एंड अगर हम इन दोनों लेटर्स को कंबाइन कर दें, देन वी गेट साइमा, दैट इज SIMA. से बहुत इन एक्रोनिम से हमें याद करने का बहुत इजी तरीका मिल गया कि कॉन्टिनेंटल क्रस्ट पे मिलता है सियाल, दैट इज सिलिका एंड एल्यूमिना, और ओशनिक क्रस्ट पे मिलता है साइमा, दैट इज सिलिका एंड मैग्नीशियम. वैसे ही अगर हम कोर लेयर की बात करें तो कोर लेयर पे भी दो मिनरल्स मिलते हैं, दैट इज निकल एंड आयरन. बट अगर हम निकल एंड आयरन के फर्स्ट टू लेटर्स लें तो हमें मिलता है नाइफ, दैट इज NIFE. अब आप सोच रहे होंगे कि निकल का NI, दैट इज फर्स्ट टू लेटर्स हमने ले लिया, बट अगर हम आयरन का बात कर रहे हैं तो शुडंट इट बी IR, हम FE क्यों ले रहे हैं? तो लेट मी टेल यू, आयरन का जो साइंटिफिक नेम होता है उसको कहते हैं फेरस, दैट इज FERROUS. एंड जब हम निकल और फेरस का Ni प्लस FE ऐड करते हैं, दैट इज NIFE, वी गेट नाइफ. तो कोर मिनरल्स इज नाइफ, दैट इज निकल एंड आयरन. FE बेसिकली आयरन का ही साइंटिफिक नेम होता है. सो आई होप मिनरल्स की ये जो कॉम्पोनेंट्स थे, कौन सी लेयर पे कौन से मिनरल मिलते हैं, वो आपको क्लियर होगा. नाउ लेट्स टॉक अबाउट रॉक्स. रॉक्स क्या होते हैं? अगर मैं हिंदी में बात करूं, सो रॉक मींस चट्टान इन हिंदी. हम जब कभी ट्रैवल करते हैं तो हम बहुत बार सुनते हैं, अरे वो चट्टान का शेप कैसा है, अरे वो चट्टान कैसे कलर की है. सो चट्टान को ही इंग्लिश में रॉक्स कहते हैं. बट अगर हमें रॉक्स को डिफाइन करना है तो हाउ डू वी डिफाइन रॉक्स? सो रॉक्स आर नथिंग बट नेचुरल मास ऑफ मिनरल मैटर. अभी हमने पढ़ा मिनरल्स क्या होते हैं, तो लेट्स रिकॉल, मिनरल्स आर नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस जिनकी कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज होती है एज वेल एज कुछ केमिकल कॉम्पोजिशन होता है. वहीं अगर हम रॉक्स की बात करें तो रॉक्स आर नेचुरल मास ऑफ मिनरल्स. कहने का मतलब ये है कि कहीं पे भी अगर मिनरल बहुत अबंडेंट क्वांटिटी में कहीं अवेलेबल है, दैट इज टू से कहीं पे मास ऑफ मिनरल्स है, बहुत ज्यादा क्वांटिटी में कहीं पे मिनरल्स है, तो हम उसे रॉक्स कहते हैं. एंड रॉक्स मेक अप द फर्स्ट लेयर ऑफ अर्थ, यानी जो अर्थ का क्रस्ट है वो रॉक से ही बना हुआ है. सो रॉक्स आर बेसिकली नेचुरल मास ऑफ मिनरल्स एंड इट मेक्स अप द क्रस्ट ऑफ अर्थ, उसे हम कहते हैं रॉक. अब रॉक हर टाइप की रॉक हर जगह अवेलेबल होती है. सो रॉक्स हैव डिफरेंट कलर, इट हैज डिफरेंट साइज, इट हैज डिफरेंट टेक्सचर. हो सकता है कुछ रॉक्स बहुत ही सॉफ्ट या स्मूथ हो, कुछ बहुत ही खुरदरी या रफ हो सकती है. सो दे हैव डिफरेंट टेक्सचर, दे हैव डिफरेंट कलर्स. कोई रॉक व्हाइट या क्रीम कलर की हो सकती है, कोई ग्रे कलर की हो सकती है, कोई ब्लैक कलर की हो सकती है. सो ऑल द रॉक्स विच आर फाउंड ऑन अर्थ हैव डिफरेंट कलर, साइज एंड टेक्सचर. नाउ वर्ल्ड में मेनली तीन टाइप की ही रॉक होती है, दैट इज इग्नियस, सेडिमेंटरी रॉक्स एंड मेटामॉर्फिक रॉक्स. अब ये रॉक्स क्या होती है, किस टाइप से बनती है, ये हम देखेंगे. सो फर्स्ट इज इग्नियस रॉक्स. आपको एक जिप दिख रहा होगा जहां एक माउंटेन में से कुछ ऑरेंजिश रेड कलर का कुछ लिक्विड बाहर आते हुए दिख रहा है. ये जो ऑरेंज लिक्विड जो माउंटेन से बाहर आ रहा है, दैट इज नोन एज मोल्टन मैग्मा. जब माउंटेन के पीक पे से ऐसा कुछ ऑरेंज या रेड कलर का लिक्विड निकलता है, उसे हम कहते हैं मोल्टन मैग्मा. और जब ये मैग्मा अर्थ के सरफेस पे, यानी माउंटेन से नीचे नीचे आता है, अर्थ के सरफेस पे जब ये लैंड तक पहुंचता है, तब हम इसे कहते हैं लावा.
बट हम बात तो इग्नियस रॉक की कर रहे हैं और मैं आपको मोल्टन मैग्मा, लावा, पता नहीं क्या क्या पढ़ा रही हूँ। तो लेट्स सी कि इग्नियस रॉक्स बनती कैसे हैं। सो व्हेन द मोल्टन मैग्मा या फिर ये जो रेड हॉट लिक्विड है जो माउंटेन में से निकल के आता है, व्हेन दिस कम्स डाउन एंड यू नो स्टार्ट्स फ्लोइंग ऑन द अर्थ सरफेस, जब ये अर्थ के सरफेस पे आ जाता है तो ये धीरे धीरे ठंडा होने लगता है। जब ये ठंडा होने लगता है तो ये थोड़ा हार्ड होने लग जाता है, इट स्टार्ट सॉलिडिफाइंग, एक सॉलिड जैसे बनने लग जाता है लिक्विड, एंड दैट्स व्हेन इग्नियस रॉक आर फॉर्म्ड। एक इजी तरीका याद रखने के लिए कि क्या प्रोसेस होता है, मान लो आपने एक पिज्जा ऑर्डर किया, आपने वो पिज्जा अपने टेबल पे रख दिया एंड यू फॉरगेट टू ईट, फिर आप एक घंटे बाद व्हेन यू कम आफ्टर वन आवर एंड व्हेन यू सी द पिज्जा, आप उसे खाने की कोशिश करते हो, बट वो जो पिज्जा होता है वो स्लाइटली थोड़ा हार्ड हो जाता है, थोड़ा चीठा हो जाता है। सो दैट्स द सेम प्रोसेस हाउ इग्नियस रॉक्स आर फॉर्म्ड। माउंटेन में से मोल्टन मैग्मा निकलता है, जब वो रोल होते होते अर्थ के सरफेस तक पहुंचता है तो वो थोड़ा ठंडा होने लग जाता है, जब वो ठंडा होने लग जाता है तो इट स्टार्ट्स बिकमिंग हार्ड, वो सॉलिड बनने लग जाता है, एंड दैट्स हाउ जब वो सॉलिड पूरा बन जाता है दैट रॉक इज नोन एज इग्नियस रॉक। अब इग्नियस रॉक दो टाइप की होती है, एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक एंड इंट्रूसिव इग्नियस रॉक। अब एक ताकि आप कंफ्यूज ना हो जाएं, इसलिए बच्चों एक चीज हमेशा याद रखना कि एक्सट्रूसिव का मतलब होता है एक्सटर्नल यानी बाहर, और इंट्रूसिव का मतलब होता है इंटरनल यानी कि अंदर। सो जो एक्सट्रूसिव रॉक्स होती है वो कैसे बनती है, जब लावा नीचे अर्थ सरफेस पे आता है और वो ठंडा होने लग जाता है, ठंडा होने के बाद वो कड़क पड़ने लग जाता है, इट बिकम्स सॉलिड, इट बिकम्स हार्ड, तब हम कहते हैं एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक्स। क्योंकि जो रॉक है वो बाहर की साइड बनी, वो माउंटेन से बाहर आके बनी, माउंटेन से एक लिक्विड आया दैट इज मोल्टन मैग्मा, जब वो नीचे की तरफ आया दैट इज नोन एज लावा, लावा जब ठंडा हुआ और सॉलिड हुआ, थोड़ा हार्ड हुआ, देन दैट रॉक जो हार्ड होने पे बनी दैट इज नोन एज एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक्स। एक्सट्रूसिव मतलब एक्सटर्नल। वही अगर मैं इंट्रूसिव इग्नियस रॉक की बात करूं तो कभी कभी क्या होता है, ये जो मोल्टन मैग्मा होता है ये माउंटेन के बाहर निकल ही नहीं पाता, वो माउंटेन में ही अंदर ट्रैप हो जाता है और धीरे धीरे ठंडा होने पे माउंटेन के अंदर ही इट स्टार्ट्स हार्डनिंग, वो सॉलिड बनने लग जाता है, बट कहाँ, माउंटेन के अंदर। तो जो रॉक इस वे में माउंटेन के अंदर ही फॉर्म होती है उसे हम कहते हैं इग्नियस इंट्रूसिव रॉक्स या इंट्रूसिव इग्नियस रॉक्स। यानी एक्सट्रूसिव रॉक्स जो है वो बाहर बनती है, वो लिक्विड बाहर आने पे ठंडा होता है और हार्ड होता है, दैट इज एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक। लेकिन वही अगर इग्नियस इंट्रूसिव इग्नियस रॉक की मैं बात करूं तो वो अंदर ही रह के अंदर ही रॉक्स डेवलप हो जाती हैं, वो बाहर आ ही नहीं पाती, दैट इज इंट्रूसिव इग्नियस रॉक। अब एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक का एग्जाम्पल होता है बेसॉल्ट, एंड इंट्रूसिव इग्नियस रॉक का अगर मैं एग्जाम्पल दूं दैट इज ग्रेनाइट। ग्रेनाइट एक बहुत पॉपुलर स्टोन, एक बहुत पॉपुलर टर्म है, हम सबके घर में या कभी हमने सुना होता है अरे ग्रेनाइट की फ्लोरिंग है, ग्रेनाइट मार्बल लगा हुआ है। तो जब भी अब कभी आप ग्रेनाइट वर्ड्स सुने तो जस्ट आपको ये क्लिक करना चाहिए दैट इज इंट्रूसिव इग्नियस रॉक्स, वो माउंटेन से वो रॉक्स बाहर नहीं निकल पाई, मोल्टन मैग्मा कुड नॉट कम आउट ऑफ द माउंटेन्स, एंड जिसके कारण से वो माउंटेन के अंदर ही रह के दे बिकेम अ रॉक। सो दैट इज इंट्रूसिव इग्नियस रॉक्स। इंट्रूसिव इग्नियस रॉक्स दो टाइप की होती है, एक्सट्रूसिव एंड इंट्रूसिव। एक्सट्रूसिव का मतलब होता है एक्सटर्नल एंड इंट्रूसिव का मतलब होता है इंटरनल। आई होप दिस माइट बी क्लियर टू यू। Now we come upon next type of rock, that is sedimentary rocks. Sedimentary rocks कैसे बनती है? जब दो rock या दो चट्टानों में दरार आ जाती है,
और इफ आई से व्हेन देयर इज अ क्रैक बिटवीन टू रॉक्स, या रॉक्स में जब क्रैक आ जाती है या दो रॉक आपस में टकरा जाती है, तो जब वो क्रैक आता है या दो रॉक्स आपस में टकराती है तो छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स नीचे की तरफ गिरते हैं, उन फ्रेगमेंट्स को हम कहते हैं सेडिमेंट्स। या फिर मैं ये कहूं कि जब दो रॉक टकराती है या फिर उनमें क्रैक आता है तो जो छोटे छोटे पत्थर नीचे की तरफ गिरते हैं ऊपर से, या जो छोटे छोटे पत्थर हम आसपास देखते हैं बड़ी रॉक के, दैट इज नोन एज सेडिमेंट्स। जब ये सेडिमेंट्स ट्रांसपोर्ट हो जाते हैं, दैट इज अगर बारिश हो गई तो ये पत्थर एक जगह से दूसरे जगह तक ट्रैवल हो जाते हैं, या कभी बहुत तेज आंधी तूफान आ रहा हो तो भी ये पत्थर एक जगह से दूसरे जगह तक ट्रैवल कर लेते हैं। दे आर ट्रांसपोर्टेड एंड डिपॉजिटेड बाय विंड और वाटर। व्हेन जब ये ट्रांसपोर्टेड जो पत्थर है, जब ये कंप्रेस होते हैं या जब ये और ज्यादा हार्ड होने लगते हैं, तो जो रॉक बनती है उसको कहते हैं सेडिमेंटरी रॉक्स। यानी कि जब रॉक्स में कोई दरार आती है या दो रॉक हिट करती है एक दूसरे को, दो रॉक्स एक दूसरे के साथ टकराती है, तो छोटे छोटे पत्थर जो गिरते हैं जिन्हें हम कह सकते हैं स्मॉल फ्रेगमेंट्स या फिर सेडिमेंट्स, ये सेडिमेंट्स एक जगह से दूसरे जगह तक ट्रांसपोर्ट हो जाते हैं विंड एंड वाटर के थ्रू, रेनफॉल के थ्रू। एंड ये डिपॉजिटेड जो मटेरियल है, जो ये पत्थर एक नई जगह पे इकट्ठे होते हैं, ये हीट और प्रेशर से कंप्रेस होते हैं और ज्यादा हार्ड बन जाते हैं। जब ये और ज्यादा हार्ड बन जाते हैं तो जो रॉक्स हमें मिलती है उसे हम कहते हैं सेडिमेंटरी रॉक्स। नाउ वी कम टू मेटामॉर्फिक रॉक्स, दैट इज द थर्ड टाइप ऑफ रॉक। मेटामॉर्फिक रॉक बहुत आसान है समझने में। सो जब कभी भी इग्नियस रॉक या फिर सेडिमेंटरी रॉक, इन दोनों में से कोई भी एक रॉक जो अब तक हमने पढ़ी है, जब हम इग्नियस रॉक को ग्रेट हीट एंड प्रेशर में डालते हैं, और व्हेन वी सब्जेक्ट इग्नियस रॉक अंडर ग्रेट हीट एंड ग्रेट प्रेशर, तो जो नई रॉक्स डेवलप होती है उसे हम कहते हैं मेटामॉर्फिक रॉक। या फिर व्हेन वी सब्जेक्ट सेडिमेंटरी रॉक्स अंडर ग्रेट हीट एंड ग्रेट प्रेशर, देन द रिजल्ट और द प्रोडक्टिंग रॉक इज नोन एज मेटामॉर्फिक रॉक। ये बहुत ही इजी था समझने में। दोनों में से कोई भी रॉक अगर ग्रेट हीट या ग्रेट प्रेशर में जब हम सब्जेक्ट करते हैं, जब हम इन्हें ग्रेट हीट या ग्रेट प्रेशर में डालते हैं, इग्नियस या फिर सेडिमेंटरी रॉक्स को, तो जो रिजल्ट होता है, जो नई रॉक डेवलप होती है, उसे हम कहते हैं मेटामॉर्फिक रॉक्स। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम क्ले को एकदम भट्टी में डाल दें, या इफ वी सब्जेक्ट ग्रेट हीट एंड ग्रेट प्रेशर ऑन क्ले, देन जो रिजल्ट निकलेगा उसे कहते हैं स्लेट। सो दैट्स हाउ क्ले अंडर ग्रेट हीट एंड ग्रेट प्रेशर टर्न इनटू स्लेट। सो ये प्रोसेस होता है मेटामॉर्फिक रॉक्स का। नाउ वी अंडरस्टैंड रॉक साइकिल। ये रॉक साइकिल क्या होता है? ये फूड साइकिल हमने फिर भी पढ़ा था पहले की क्लासों में, लेकिन ये रॉक साइकिल तो बिल्कुल ही कुछ नया है, बहुत ही नया कॉन्सेप्ट है, कभी जो पहले हमने सुना नहीं था। हो सकता है आपने सुना हो, बट लेट्स एक्सप्लेन, लेट्स अंडरस्टैंड व्हाट इज रॉक साइकिल इन डिटेल। सो कभी आपने अगर साइकिल देखी होगी तो साइकिल में क्या होता है, टायर ऐसे सर्कुलर मोशन में घूमता रहता है। जो साइकिल के व्हील होते हैं वो ऐसे सर्कुलर मोशन में घूमते रहते हैं, एंड दैट्स हाउ द साइकिल प्रोग्रेस, राइट। वैसे ही रॉक साइकिल एक प्रोसेस है जहाँ पे जो रॉक डेवलपमेंट है, जो अलग अलग टाइप की रॉक्स डेवलप होती हैं, वो एक साइकिल में डेवलपमेंट होता है। उनका जो प्रोग्रेशन है, जो वो प्रोग्रेस करती है, वो एक सर्कुलर मोशन में होता है। अभी सर्कुलर मोशन क्या है और रॉक साइकिल क्या है, लेट्स अंडरस्टैंड। तो जो मोल्टन मैग्मा होता है, जिसकी हमने बात करी थी, वो रेड हॉट सा लिक्विड जो मोल्टन मैग्मा होता है, जब वो बाहर आता है माउंटेन में से, इट स्टार्ट्स कूलिंग डाउन, हमने अभी पढ़ा।
when it starts cooling down, it becomes a bit hard. वो solid बनने लगता है. वो आया तो liquid state में था. हमें पता है molten magma एक liquid state में आया, फिर वो नीचे आया mountain से, तो वो थोड़ा hard हो गया, वो थोड़ा solid बनने लगा. जब वो पूरी तरीके से liquid solid बन गया, तो जो rock बनती है, उसे हम कहते हैं igneous rock. ये थोड़ा समराइजिंग भी है, क्योंकि जो रॉक्स हमने अभी तक समझी उसका एक क्विक रिकैप भी हो जाएगा. सो इग्नियस रॉक बनी. इग्नियस रॉक अगर छोटे छोटे टुकड़ों में ब्रेक होती है, कैसे ब्रेक होती है, अगर उस इग्नियस रॉक में क्रैक आ जाए या दो रॉक एक दूसरे से हिट हो जाए, तो उनमें छोटे छोटे पत्थर नीचे गिरने लगते हैं. इन छोटे पत्थरों को हम कहते हैं सेडिमेंट्स या फिर स्मॉल फ्रेगमेंट्स. ये स्मॉल फ्रेगमेंट्स आर ट्रांसपोर्टेड बाय विंड या रेनफॉल, एंड व्हेन दीज स्मॉल सेडिमेंट्स या जो स्मॉल फ्रेगमेंट्स है, जब ये सॉलिड होने लगते हैं, जब ये हार्ड होने लगते हैं, और जो रॉक तब बनती है उसे हम कहते हैं सेडिमेंट्री रॉक. ये भी हमने अभी अभी पढ़ा. अब जो हमने लास्ट रॉक पढ़ी थी, दैट इज मेटामॉर्फिक रॉक. क्विकली याद करो मेटामॉर्फिक रॉक कैसे बनती थी. तो आपको याद आएगा कि जब इग्नियस रॉक और सेडिमेंट्री रॉक को हम ग्रेट हीट एंड ग्रेट प्रेशर के अंदर सब्जेक्ट करते हैं, व्हेन इग्नियस रॉक एंड सेडिमेंट्री रॉक्स आर सब्जेक्टेड टू ग्रेट हीट एंड ग्रेट प्रेशर, देन द रिजल्टिंग रॉक इज नोन एज मेटामॉर्फिक रॉक. अब मेटामॉर्फिक रॉक हमें पता है बहुत हीट और प्रेशर में बनती है, बट जब वो मेटामॉर्फिक रॉक इस हीट और प्रेशर के कारण वापस मेल्ट होने लगती है, तो अगर हम देखें फर्स्ट स्टेप से मोल्टन मैग्मा जो कि एक लिक्विड था, वो जब सॉलिड हुआ तो इग्नियस रॉक बनी. इग्नियस रॉक फिर जब और स्मॉल फ्रेगमेंट्स में ब्रेक हुई और हार्ड हुई, तो सेडिमेंट्री रॉक बनी. फिर जब इग्नियस और सेडिमेंट्री रॉक्स आर सब्जेक्टेड टू ग्रेट हीट एंड प्रेशर, तो मेटामॉर्फिक रॉक बनी. अब मेटामॉर्फिक रॉक अपनी ग्रेट हीट एंड प्रेशर के साथ वापस जब मेल्ट होने लगी, दैट मोल्टन मैग्मा द रॉक जो मेटामॉर्फिक रॉक थी, इट मेल्ट डाउन इनटू मोल्टन मैग्मा. इसको आप एक आइसक्रीम के जैसे समझिए. जैसे वनीला आइसक्रीम को अगर हम थोड़ी देर रख दें, तो जब हम स्कूप निकालते हैं तब वो सॉलिड होती है, लेकिन जब वो मेल्ट हो जाती है, अगर हम थोड़ा टाइम उसको बाहर रख दें, तो वो मेल्ट होने लगती है. वैसे ही मेटामॉर्फिक रॉक इनिशियली सॉलिड होती है, लेकिन ग्रेट हीट एंड ग्रेट प्रेशर के कारण वो सॉलिड मेल्ट होने लगता है. एंड जब मोल्टन मैग्मा वापस से मेल्ट होने के बाद सॉलिड बनता है, तो ये पूरी रॉक साइकिल कंप्लीट हो जाती है. फिर ये प्रोसेस कंटिन्यू होता रहता है. ये जो ट्रांसफॉर्मेशन है, ये जो सर्कुलर मोशन है, ये कंटिन्यूस है. एक स्टेप के बाद दूसरा स्टेप, दूसरे के बाद तीसरा, ऐसे पूरी साइकिल बनती रहती है. तो अगर हम क्विकली फिर से रिकैप करें, सबसे पहले मोल्टन मैग्मा सॉलिडिफाई होता है, फिर इग्नियस रॉक्स बनती है. इग्नियस रॉक के स्मॉल फ्रेगमेंट से या फिर सेडिमेंट से सेडिमेंट्री रॉक्स बनती है. इग्नियस और सेडिमेंट्री रॉक्स को जब हम ग्रेट हीट एंड ग्रेट प्रेशर में रखते हैं, तो मेटामॉर्फिक रॉक बनती है. वहीं ग्रेट हीट से अगर मेटामॉर्फिक रॉक मेल्ट हो जाती है, तो वापस से मोल्टन मैग्मा बनता है, और वो मोल्टन मैग्मा ठंडा होने पे वापस सॉलिड बन जाता है. एंड दैट्स हाउ द एंटायर साइकिल कंटिन्यूज. तो ये थी रॉक साइकिल. अब हम सोचते हैं और समझते हैं कि रॉक्स एंड मिनरल्स हमारे लिए क्यों इम्पोर्टेंट हैं. हम क्यों इतना एम्फसाइज कर रहे हैं, व्हाई एग्जैक्टली आर वी फोकसिंग सो मच ऑन रॉक्स एंड मिनरल्स, व्हाई एग्जैक्टली आर वी एम्फसाइजिंग ऑन रॉक्स एंड मिनरल्स. तो देखिए, जो रॉक्स होती है वो हमारी रोड बनाने में काम आती है. हमारी जो घर है, हमारी जो आसपास जितनी भी बिल्डिंग्स हैं, इन सब में रॉक्स का यूज होता है. सो रॉक्स आर बेसिकली यूज फॉर मेकिंग रोड्स, फॉर मेकिंग हाउसेस, फॉर मेकिंग बिल्डिंग्स. जैसा हमने समझा, रॉक्स आर मेड अप ऑफ मिनरल्स. और मिनरल्स क्या थे?
Minerals are naturally occurring substance which has physical properties and some chemical compositions. अब minerals क्या काम आते हैं? Minerals हमारे fuels के जैसे काम आते हैं. So we use certain minerals as coal, as petroleum. Petroleum से petrol and diesel बनता है जिससे हमारे vehicles चलते हैं. इसके अलावा बहुत सारी ऐसी industries हैं जहाँ पे mineral काम आते हैं. So minerals हम medicines में भी use करते हैं. हम अलग industries and factories में use करते हैं. हम fertilizers जो agriculture के लिए use होते हैं, that is also full of minerals. तो rocks and minerals के बहुत सारे usage हैं. बहुत जगह पे rocks and minerals हमें काम आते हैं. So that's why rocks and minerals are extremely important for us. Now we understand, हमने इस चैप्टर में अभी तक क्या क्या देखा. हमने देखा अर्थ की क्या क्या लेयर है. अर्थ की जितनी लेयर है उसके बाद हमने देखा कि कौन से रॉक्स हैं, कैसे वो बनते हैं. देन वी केम टू क्या मिनरल और रॉक का यूसेज है. सो दैट वॉज बेसिकली वॉट वॉज ऑल इन दिस चैप्टर. इस चैप्टर में बस यही था. I hope you would have understood. And now let's talk about an academy subscription pricing. So आपकी स्क्रीन पे आपको बहुत सारे प्राइस दिख रहे होंगे. So there's a 24 month package, there's a 18 month package, 15 month का package है, 12 month का package and 6 months का package है. आपको जो पैकेज लेना हो आपकी कन्वीनियंस के लिए, जस्ट डाउनलोड द अनअकैडमी ऐप and enroll yourself now. And do not forget to use my code PJAIN10 to get 10% discount on any of the course of your choice. आपको जो कोर्स पढ़ना हो, आपको SST पढ़ना हो, आपको मैथ्स पढ़ना हो, या आपको किसी कंपेटिटिव एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना हो, जस्ट यूज my code and you'll get 10% off on any of these courses. इसके अलावा अब अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन के क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं. सो अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन के बहुत सारे फीचर्स होते हैं. दैट इज, अगर आप अनअकैडमी में सब्सक्राइब करेंगे तो आपको रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशन मिलेगा. आपके जितने अकेडमिक डाउट्स हैं आप एजुकेटर से 1-to-1 पूछ सकते हैं. यू गेट टू लर्न फ्रॉम द टॉप एजुकेटर्स इन इंडिया. अनअकैडमी आपको एक स्टडी प्लान बना के देगी, आपको स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करेगी. देन होल्ड अ पेरेंट एंड एजुकेटर का सेशन वेयर द एजुकेटर विल टेल कि हाउ योर किड कैन बेनिफिट, या कैसे वो अपने रिजल्ट्स को और इम्प्रूव कर सकते हैं. हाउ कैन द चाइल्ड इम्प्रूव. और अगर आप अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन लेते हो तो यू विल एक्चुअली सी द रिजल्ट्स. आपके रिजल्ट्स जो हैं अकेडमिक रिजल्ट्स वो इम्प्रूव होते हुए आपको एक्चुअली दिखेंगे. सो व्हाट आर यू वेटिंग फॉर? एनरोल योरसेल्फ टुडे एंड राइट नाउ ऑन द अनअकैडमी ऐप. द प्राइसेस आर ऑन द स्क्रीन. डू नॉट फॉरगेट टू यूज माई कोड. नाउ अगर आप अनअकैडमी का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको और ज्यादा बेनिफिट्स मिलेंगे. अब ये क्या बेनिफिट्स हैं? आपको वीकली रिपोर्ट मिलेगी, आपको वीकली प्रोग्रेस रिपोर्ट मिलेगी कि आपका प्रोग्रेस कैसा है, आप कहाँ पे और इम्प्रूव कर सकते हो. आपको स्टडी प्लानर्स मिलेंगे कि कैसे आपको अपना सिलेबस कवर करना है, कैसे आप अपने डिफरेंट चैप्टर्स को टाइम डिवाइड कर सकते हो. यू गेट अ पर्सनल मेंटर जो आपको हर जगह गाइड करेगा, कैसे पढ़ना है, कितना पढ़ना है, किस तरह से पढ़ना है, कौन सा चैप्टर पढ़ना है. ऑल ऑफ दिस वुड बी कवर्ड बाय द पर्सनल मेंटर. देयर इज अ पेरेंट कनेक्ट. और जितने भी अनअकैडमी के नॉर्मल सब्सक्रिप्शन प्लान पे जो बेनिफिट्स मिल रहे थे वो सब आपको आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन पे भी मिलेंगे. इट्स जस्ट दैट आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में आपको और थोड़े बेनिफिट्स मिलेंगे कंपेयर टू द नॉर्मल सब्सक्रिप्शन प्लान. नाउ आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन की प्राइसिंग अगेन आपकी स्क्रीन पे है. सो देयर्स अगेन 24 मंथ का पैकेज, देयर्स 18 मंथ, 15 मंथ, 12 मंथ, 6 मंथ पैकेज के प्राइस हैं. और इफ यू सी ऑन द अदर एंड,
10% डिस्काउंट होने पे क्या कॉस्ट कम हुई है वो भी आप लोग देख सकते हो। सो दैट्स द ब्यूटी ऑफ दिस 10% डिस्काउंट। यूज दिस कोड PJAIN10 एंड अवेल द 10% डिस्काउंट। डू नॉट मिस दिस अपॉर्चुनिटी टू लर्न द बेस्ट फ्रॉम द बेस्ट, क्योंकि अनअकैडमी के सारे एजुकेटर्स टॉप एजुकेटर्स होते हैं इंडिया के एंड दे आर हाईली क्वालिफाइड इन देयर रिस्पेक्टिव फील्ड्स। So that was all from my end. I hope you would have liked the video. Please, please, please like, share and subscribe to the Unacademy channel. इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बिकॉज जब आप सब्सक्राइब करते हैं और लाइक करते हैं तो हमें और अच्छा मोटिवेशन मिलता है टू मेक द बेस्ट वीडियोज फॉर यू, टू पुट इन आवर हार्ड वर्क टू गिव द बेस्ट टू यू, बिकॉज टूगेदर वी कैन क्रैक एनी ऑफ द एग्जाम्स। सो लेट्स क्रैक इट। थैंक यू सो मच।